पर्स दे, पर्स दे। अरे अब सब ले लो, बस एक चीज छोड़ के, प्लीज प्लीज प्लीज। में जो होगा अब आप ये लेकर जाओ। वो भाई क्या वो बात है, उसमें क्या है? सामान एक्चुअली इसमें ना मेरा मेकअप का सामान है, जैसे सनस्क्रीन, आप धूप में जाते हो तो आप उस प्रोटेक्शन के लिए काम आती है। ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे। वो एक्चुअली क्या, मैं नया नया चोर बनाऊँ ना, तो ये सब मैं सीखा नहीं हूँ, और वो मेरी गर्लफ्रेंड भी नहीं है। ओ आप बहुत जल्दी सीख जाओगे। इसमें टोटल कितने का सामान है? 10,000।